बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आने वाले 24 घंटों के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और मुल्क भर में शुरू होने वाली बारिशों के नए सिलसिले के बायस मुल्क के कौन से इलाकों में गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, बड़ी अपडेट के साथ हाजिर हूँ। मौसम डॉक्टर हनीफ की तातन पट के मुताबिक आने वाले 24 घंटों के दौरान बारिशों का एक और नया सिलसिला मुल्क में दाखिल होगा, जिसके बायस मुल्क के शुमाल मशरकी, बालाई और वस्ती इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों का सबब बनेगा। शुमाल मशरकी, मगरबी बलूचिस्तान, खैबर कश्मीर, गिलगित बालाई और वस्ती पंजाब में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी का इम्कान है। दीगर इलाकों में मौसम खुश्क और सर्द रहेगा। तफसीलात के मुताबिक आने वाले 24 घंटों के दौरान खैबर के ज़्यादातर इलाकों में मतला बरालुद रहेगा। दोपहर के बाद दीर, चित्राल, स्वात, शांगला, मालाकंड, मानसरा, एबटाबाद, हरीपुर, बाजोड़, करम, वज़ीरिस्तान, लकी, मरवत, डेरा इस्माइल खान, पेशावर, चारसदा, नौशेरा, करक, हंगू समेत कोआट में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान मरी, किलियात और गर्दवा में मतला बरालुद रहने और शाम और रात की औकात में मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में गरज चमक के तूफ़ान बनने का इम्कान है। ताहम इस दौरान अटक, चकवात, जलम, मंडी बाउद्दीन, हाफिजाबाद, फैसलाबाद, झंग, टोपा सिंह, साहिवाल, सरगोदा, कोशा, मियावली, भक्कर, मुल्तान, डेरा इस्माइल खान, राजनपुर, रहीमियार खान, कोट अद्दू में गरज चमक और तेज़ हवाओं के साथ बारिश और कहीं कहीं हल्की बारिश का इम्कान मौजूद है, जबकि सिंध के तमाम इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। ताहम इस दौरान सिंध के ज़्यादातर इलाकों में किसी खास बारिश का इम्कान नहीं